أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله चले जाएंगे। और तमाम दुरूद सलाम
اللہ کی ان مقدس ترین ہستیوں پر کہ جنہیں فقط انسانوں کے لیے ہی نہیں بلکہ عالمین کے لیے شمع ہدایت بنا کر بھیجا گیا ہے، عظمت اہل بیت علیہ السلام پر مل کر بآواز بلند صلوات پڑھ لیجیے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ بعد حمد و تعریف پروردگار و درود و سلام بر محمد و آل محمد، سب سے پہلے آپ کی خدمت میں آج کا دن امیر کائنات امام المتقین یا صبح الدین حضرت علی ابن ابی طالب علیہ الصلاۃ والسلام ولادت بسعادت کا دن ہے۔ آج کئی مناسبتیں جمع ہو گئی ہیں، ایک تو روز جمعہ کے خود مومن کے لیے روز عید قرار پایا ہے، اور فقط یہ روز عید بھی کہ آج ہمارے اور آپ کے مولا، ہمارے اور آپ کے پہلے امام امیر کائنات امام المتقین علی ابن ابی طالب علیہ السلام آپ کا روز تولد ہے۔ 13 رجب روز جمعہ 30 عام الفیل بعثت سے 10 سال قبل، کیا خدا کا اتفاق ہے اور کیا روز ہے جو ہمیں نصیب ہوا کہ کئی مناسبتیں جمع ہو گئیں۔ یہ وہی دن ہے، یہ وہی تاریخ ہے کہ جس تاریخ میں مولود کعبہ کعبے میں تشریف لائے ہیں۔ عزیزان محترم، آپ کی خدمت میں سب سے پہلے ارادتاً اور جو مقصود ہے وہ یہ ہے کہ امیر کائنات جب دنیا میں تشریف لائے تو کس طرح کے اسباب اور واقعات تھے وہ آپ کی خدمت میں نظر کروں، چونکہ آج کے دن کی خاص مناسبت ہے۔ آپ کی والدہ ماجدہ حضرت فاطمہ بنت اسد کے احوال کو ارادہ کرتا ہوں کہ آپ کی خدمت میں عرض کروں کہ جو آپ خود بیان فرماتی ہیں، کون؟ شیخ طوسی اپنی کتاب المجالس میں بیان کرتے ہیں کہ آپ نقل کر رہے ہیں چھٹے امام امام جعفر صادق علیہ السلام سے، اور چھٹے امام اپنے آبا و اجداد سے اس روایت کو نقل فرما رہے ہیں اسناد کے ساتھ کہ جناب عباس ابن عبد المطلب اور جناب یزید بن قعنب گروہ بنی ہاشم کے ساتھ خانہ کعبہ کے نزدیک بیٹھے ہوئے محو گفتگو تھے، اسی اسنا میں انہوں نے دیکھا کہ زوجہ حضرت ابو طالب علیہ السلام تشریف لا رہی ہیں اور اس عالم میں تشریف لا رہی ہیں کہ آپ کے شکم میں، یعنی شکم میں ایک بچہ ہے، وہ علامات جو ہے وہ ظاہر ہیں۔ کیا دیکھتے ہیں؟ بیان فرماتے ہیں کہ آپ نے اپنے آپ کو مس کیا خانہ کعبہ کی دیوار سے۔ اب جن کے ذہنوں میں فطور ہے وہ اپنے اس فطور کو اس روایت سے دور کر لیں کہ دیکھیے جناب فاطمہ بنت اسد ابھی اعلان نبوت نہیں ہوا، ابھی اعلان نبوت نہیں ہوا ہے، جناب فاطمہ بنت اسد خانہ کعبہ کی دیوار سے اپنے آپ کو مس کر کے کیا بیان فرما رہی ہیں؟ آپ بیان فرماتی ہیں، اے پروردگار، اے میرے مالک، میں تجھ پر ایمان رکھتی ہوں اور تیری طرف سے جو کچھ نازل ہوا ہے ان سب پر ایمان رکھتی ہوں، تیری طرف سے جتنے انبیاء نازل ہوئے ہیں ان سب پر ایمان رکھتی ہوں، اور ساتھ میں بیان فرماتے ہیں کہ اس پر بھی ایمان رکھتی ہوں کہ جو کتابیں تیری طرف سے نازل ہوئی ہیں، اور بیان فرماتی ہیں کہ ان سب پر ایمان رکھتی ہوں کہ جو میرے دادا حضرت ابراہیم جو کہ خلیل اللہ ہیں اور ان کے فرزند حضرت اسماعیل پر کہ جو کچھ تو نے نازل کیا اور جو درجات تو نے ان کو عطا کیے میں ان کے دین پر ایمان رکھتی ہوں، یہ تیرا قدیمی دھر ہے،
इस घर के वसीले से, और मैं तुझे इसी घर और इसके बनाने वाले और उसके मौलूद के हक का वास्ता देकर सवाल करती हूं। आप जुमले देखिए कि जुमले से किस कदर ईमान सादिर हो रहा है। फिर लोग कहते हैं कि ये तो मादरे गिरामी हैं, आपकी वालिदा ऐसी हैं तो आपके वालिदे कैसे होंगे। अज़ान मोहतरम बयान फरमाती है कि मैं तुझसे सवाल करती हूं कि जो कि मेरे शिक्म है, जो मुझसे कलाम करता है, अपनी बातों से मुझे मानूस रखता है, और मैं यकीन रखती हूं कि वो तेरी आयात में से एक आयत है और तेरे दलाइल में से एक दलील है, मेरी विलादत के अमल को मेरे लिए आसान बना दे। अज़ान मोहतरम आप क्या इस जुमलों का अदा करना था, इन दुआओं का मांगना था। हजरत अब्बास, जनाब अब्बास बयान फरमाते हैं कि हमने देखा एकदम दीवारे काबा शक हो गई। और आप अब देखिए, एक अजीब सी बात है, हमने अक्सर वीडियोस में भी देखा है और जो लोग साने हाथ जिनके साथ हुए हैं वो भी देखते हैं कि कहीं धमाका हो जाए, हत्ता कि अगर सिलेंडर का भी धमाका हो जाए तो लोग वहां से भागते हैं कि कहीं ऐसा ना हो हमें कोई नुकसान हो जाए। ये हैदर कर्रार की मां है कि दीवारे काबा शक हुई तो फरार नहीं किया कि दुनिया को बता दूं कि मैं हैदर कर्रार की मां हूं, फरार की मां नहीं हूं। फरार नहीं किया आपने, आपने दीवारे काबा शक हुई, बाकी सारे फरार हो गए और आप खाने खुदा में तशरीफ ले गई। जनाबे अब्बास बयान फरमाते हैं इसी रिवायत के मुताबिक, जनाबे अब्बास बयान फरमाते हैं कि हमने चाहा कि अहवाल कुर्सी करें, देखें हालात देखें, बहुत चाहा कि दरवाजा खुल जाए लेकिन दरवाजा नहीं खुला। और जब दरवाजा नहीं खुला तो हम समझ गए कि ये जाते परवरदिगार की जानिब से कोई अम्र है। अजीजान इंतजार किया और इस तरह का शोर वोल हुआ कि मक्के की तमाम गलियों में, कूचों में और खानदान में, हद्दा के खवातीन में यह बात शोहरत पा गई कि जनाब फातिमा बिनते असद इस तरह से दीवार काबा शक हुई और वो दाखिल काबा हो गई हैं। असलम तीन दिन के बाद, तीन दिन मुकम्मल होने के बाद आप तशरीफ लाई। मैं आपकी खिदमत में यहां पर अर्ज करूं वो जुमले कि जो जनाब फातिमा बिनते असद ने बाहर लाकर, अब जाहिर सी बात है जब इस तरह के हालात थे तो सबके जहनों में सवालात थे, इस तरह के हालात में सबके जहनों में सवालात थे कि क्या हुआ, कैसे हुआ, क्यों हुआ। तो आप देखिए जनाब फातिमा बिनते असद ने किस तरह से उसका जवाब दिया है कि आप बयान फरमाती हैं कि लोगों, अल्लाह ताला ने अपनी मखलूकात में से मुझे इंतखाब किया है और मुझसे तब जिन खवातीन को चुना था इन सब पर मुझे फजीलत अता की गई है। अल्लाह ने जनाबे आसिया का इंतखाब किया लेकिन वो ऐसी जगह जाकर इबादत किया करती थी कि जिस जगह पर सिवाय मजबूरी के परवरदिगार को इबादत का जो है कबूल नहीं थी। और जनाबे मरियम को इंतखाब किया तो फिर क्या कहा कि ए मरियम अब आप यहां से निकल जाएं, ये खाना खुदा है, जच्चा खाना नहीं है। क्या बात है कि मरियम की मां यानी मरियम के बेटे ईसा, तवज्जो है ना आप लोगों की, मरियम के बेटे हैं जनाब ईसा जो कि उलुल अज़्म पैगंबरों में हैं, आपका शुमार है, आप रूहुल्लाह हैं, उसके बावजूद जनाबे मरियम को घर से बाहर कर दिया और जनाबे फातिमा बिनते असद को घर में बुला लिया। ये आपकी अजमत बता रही है कि जिसको बीबी ने इन अल्फाज में बयान फरमाया कि अल्लाह ताला ने मरियम बिनते इमरान का इंतखाब किया, इनके लिए ईसा की विलादत को आसान बनाया, उन्होंने वीरान जमीन पर खुश खजूर के दरख्त को हिलाया तो ताजा खुरमे जमीन पर गिरे। यानी जनाबे ईसा की मां अगर भूखी हो तो उनको जहमत करनी पड़ रही है लेकिन अमीरे कायनात की मां का क्या कमाल है, क्या फजीलत है कि आप
تین دن خانے خدا میں خانے خدا کی مہمان رہی تو جنت سے خوان نازل ہوتے رہے تھے. عزیزان محترم آگے بیان فرماتی ہیں کہ اللہ نے میرا انتخاب کیا اور ان دونوں خواتین اور مجھ سے پہلے تمام خواتین پر مجھے فضیلت دی ہے. بیان فرماتے ہیں کیونکہ میں نے اللہ کے قدیم گھر میں بچے کو جنم دیا ہے اور میں نے بیت اللہ میں 3 دن قیام کیا اور اس دوران جنت کے پھل اور جنت کا رزق کھاتی رہی ہوں. اور جب میں نے اپنے بیٹے کو اپنے ہاتھوں پر لیے ہوئے ہوں باہر نکلنے کا ارادہ کیا تو ایک منادی نے ندا دی ہے. ایک منادی نے ندا دی ہے کہ اے فاطمہ اس بچے کا نام علی رکھنا کیونکہ میں علی الاعلی ہوں, لہذا یہ میرے گھر میں پیدا ہوا اس کا نام میں نے اپنی نسبت سے علی رکھا ہے. شاید کوئی کھڑا ہو کے اعتراض کرتا کہ بھائی علی عربوں میں تو خاندانوں اور قبیلوں کو بڑی اہمیت دی جاتی تھی نا. شاید کوئی کھڑا ہو کے کہتا کہ بھائی یہ کیا بات ہوئی, دادا نام رکھتے, والد زندہ تھے والد نام رکھتے, لیکن نام کس نے رکھا؟ نام اللہ نے رکھا. کہ عجب نہیں کہ وہاں سے جواب آئے کہ جو تمہارے نطفے سے ہوگا تو اس کے نام تم رکھو گے اور جو ہمارے نور سے ہوگا اس کا نام ہم رکھیں گے. آپ کی خدمت میں عرض کروں یہ احوال آمد ہے امیر کائنات کے جو میں آپ کی خدمت میں عرض کر رہا ہوں. آپ کی خدمت میں ساتھ ہی عرض کرتا چلوں تبرکن کہ دیکھیں یہ تو دنیا میں آنے کا اہتمام ہے, دنیا میں آنے کا بیان ہے. آئیے کہ اللہ کے رسول کیا ارشاد فرماتے ہیں, اول ما خلق اللہ نوری, سب سے پہلے اللہ نے میرے نور کو خلق کیا. پھر اس کے بعد کیا فرماتے ہیں, انا و علی من نور واحد, میں اور علی ایک نور سے ہیں. یعنی کیا مطلب کہ جس طرح سے اللہ کے رسول سب سے پہلی مخلوق ہیں علی بھی سب سے پہلی مخلوق ہیں. سب سے پہلی مخلوق کا مطلب کیا ہوا, الذی خلق الموت والحیات, اللہ خالق ہے موت کا, اللہ خالق ہے زندگی کا حیات کا. تو خالق نے موت کو بھی خلق کیا ہے زندگی کو بھی خلق کیا ہے, تو زندگی بھی مخلوق موت بھی مخلوق اور یہ اول نور یہ بھی مخلوق. لیکن اللہ کے رسول کیا ارشاد فرماتے ہیں کہ سب سے پہلے میرے نور کو خلق کیا اور ہم ایک نور سے ہیں. یعنی اس کا مطلب کہ جب نہ موت تھی علی تھے نہ زندگی تھی علی تھے, تو پھر یہ مان لو کہ جب تمہاری موت اور زندگی علی جیسی نہیں ہو سکتی تو پھر تمہارے بڑے یا تم علی جیسے کیسے ہو سکتے ہو. صلوات پڑھیے محمد و آل محمد کی عظمت پر. عزیزان محترم یہ وہ احوال میں نے آپ کی خدمت میں عرض کیا اور یہ احادیث میں نے آپ کی خدمت میں رسول اللہ کی بیان فرمائی. یہ احادیث تمام علماء نے اس کو بیان کیا, علماء اسلام نے, فقط علماء تشیعوں نے نہیں, تمام علماء اسلام نے اس کو نقل کیا ہے جس کو میں آپ کی خدمت میں عرض کر کے اس سے میں نے آپ کی خدمت میں نتیجہ دیا ہے. تو مانے کہ اگر کوئی ہے کوئی تھا کوئی رہے گا تو وہ باد رسول باد خدا علی کی ذات ہے. اور پروردگار نے اتنا بلند کیا کہ کہا کہ میں علی الاعلی ہوں, لہذا اس کا نام میری نسبت سے علی رکھو. جب اس نام کا انتخاب ہوا تو تختی آئی تھی تو جناب ابو طالب نے اس تختی کو خانہ خدا کے ساتھ نصب کر دیا تھا اور کئی سالوں تک وہ تختی وہاں نصب رہی تھی. عزیزان اب وہی احوال, ارادہ تھا کہ اس چیز کو آپ کی خدمت میں بیان کروں کیونکہ فضائل آپ کی خدمت میں شب میں بھی بیان ہوں گے, ہوئے تھے انشاءاللہ اور ابھی بھی بیان ہوں گے. فضیلت علی انسان کے اختیار میں نہیں ہے کہ اس کو بیان کرے, انسانی اختیار سے باہر ہے کہ علی کی فضیلت کو بیان کیا جائے, ممکن ہی نہیں ہے. کیوں؟ اللہ کے رسول نے ارشاد فرمایا, یا علی ساری دنیا کا پانی سیاہی بن جائے, تمام درخت قلم بن جائیں اور جنہوں انس لکھنے بیٹھ جائیں
उसके बावजूद अली की फजीलत को लिख नहीं सकते। अज़ीज़ाने मोहतरम, लिहाजा फकत तबर्रुकन चंद एक जुमले आपकी खिदमत में मजीद बयान करूंगा। आप देखिए कि जब आपने ये तमाम चीजें बयान की और तारुफ करवाया इस बच्चे के हवाले से और खुतबा दिया, बयान फरमाया, तो अब परेशान हो गई माँ, है ना, आगोश मादर में जब बच्चा आए ना मुस्कुराए ना आंखें खोले ना कुछ हरकत करे तो माँ यकीनन परेशान हो जाती है। अब अल्लाह के रसूल हजरत मोहम्मद मुस्तफा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आप तशरीफ लाए, जैसे ही आगोश रिसालत में इमामत आई है, अल्लाह के रसूल की आगोश में अमीर कायनात आए हैं, आपने आंखें खोली हैं, मुस्कुराए हैं, सबसे पहली चीज जो अमीर कायनात ने दुनिया में देखी वो चेहरे रसूल है। अब अल्लाह के रसूल ने इरशाद फरमाया कि आप जाइए, यानी मादर अमीर कायनात से फरमाया कि आप जाइए और जाके इनके चचा हमजा को इतला दीजिए कि इस बच्चे की आमद हुई है, विलादत हुई है। कहा कि ये बच्चा जो अभी तक ना आंखें खोल रहा था ना ज्यादा हरकत कर रहा था, मैं परेशान थी, अगर ये मेरे पीछे रोया तो मैं क्या करूंगी, इसको सैराब कैसे करूंगी। कहा आप परेशान ना हो, मैं इसे सैराब कर दूंगा। और वही हुआ कि अपनी ज़बाने मुबारक अमीर कायनात के दहान में दी, मुंह में दी और आप उसको चूसने लगे, और आपने जैसे ही उसको चूसा वो आयात कुरानी के जो इस खुतबे जुम्मा के आगाज में मैंने तिलावत और आपने समाअत करने का शर्फ हासिल किया, वो सूरह मुमिनून की 11 आयात अमीर कायनात ने तिलावत की। अजीम अजान मोहतरम की खिदमत में अर्ज कर रहा हूं कि 11 आयात सूरह मुमिनून की अमीर कायनात ने आगोश रिसालत में तिलावत की। पहली आयत क्या थी? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, कद अफलहल मुमिनून, यकीनन साहिबाने ईमान कामयाब हो गए। जैसे ही अमीर कायनात ने इस आयत को पढ़ा फौरन अल्लाह के रसूल ने जवाबन कहा, सुभान अल्लाह, अज़ीज़ आने मोहतरम कसम बा खुदा जब मैं ये रिवायत पढ़ रहा था तो दिल शाद और आबाद हो रहा था। और यही एक मोमिन की अलामत है कि जब जिक्र अली को सुनता है या पढ़ता है तो वो मसरूर हो जाता है। और कुरान की आयत अमीर कायनात ने तिलावत की, कद अफलहल मुमिनून, जवाबन अल्लाह के रसूल ने कहा कद अफलहुल मुमिनून बिका या अली, ये जो लोग कामयाब होंगे यानी ये जो मोमिनीन कामयाब होंगे ये तुम्हारी वजह से कामयाब होंगे। किसकी वजह से कामयाब होंगे? कद अफलहु बिका, ए अली तुम्हारी वजह से। अब बिल्कुल वाज़े सी बात है, यहां लोग बात शिया सुन्नी की नहीं है, सबका एहतराम जरूरी है, मराजाइन के फतावा मौजूद हैं, लेकिन बाज़ लोग जो नौजवानों के लिए अर्ज कर रहा हूं कि अक्सर आके सवाल करते हैं कि ये फिरके कब से बने, क्या रसूलुल्लाह के जमाने में थे, तो मैं इनके जवाब में हमेशा एक बात अर्ज कर रहा हूं, फिर भी आपकी खिदमत में उसको तज़क्कुर दे रहा हूं नौजवानों के लिए खुसूसन, कि जब आपसे ये बात कोई करता है कि क्या रसूलुल्लाह के जमाने में फिरके थे, तो इसका जवाब है, मैं आपकी खिदमत में अर्ज कर रहा हूं, इसका जवाब है कि दूसरे फिरकों का तो पता नहीं लेकिन शिया थे, क्योंकि अल्लाह के रसूल ने इरशाद फरमाया या अली अंता व शियातुका हुमुल फाइजून, ए अली तुम और तुम्हारे शिया कामयाब हैं,
सबसे पहले जब आयत कुरानी को तिलावत की, कद अफलहल मुमिनून, अल्लाह के रसूल ने क्या इरशाद फरमाया कि यकीनन तुम्हारी वजह से फला पाएंगे। इसका मतलब ये हुआ, और साथ में ये हदीस भी बयान फरमाई, या अली अंता वशियातुका हुमुल फाइजून, ए अली तुम और तुम्हारे शिया, किसी और की बात नहीं की, या अली अंता वशियातुका हुमुल फाइजून, या अली तुम और तुम्हारे शिया, किसी और की बात नहीं कर रहा, शिया थे, शिया हैं, इंशाल्लाह शिया रहेंगे, इमाम ज़माना का ज़ुहूर होगा और पूरी दुनिया अमन का गहवारा बन जाएगी इंशाल्लाह। अज़ीज़ान मोहतरम, आपकी खिदमत में मैं अर्ज कर रहा हूं, बहुत तेजी से अपनी बात को मैं आगे बढ़ा रहा हूं कि देखिए, सब हमारे भाई हैं, सब मुसलमान हैं, सबका एहतराम है, और ये एहतराम इसीलिए है कि अहले बैत अलैहिस्सलाम ने हमें हमेशा दूसरों का एहतराम करने की तरगीब दी है। मराजई ने उसी बुनियाद पर कि तमाम के तमाम इस नुक्ता इस्लाम पर जमा हो जाए, लिहाजा तमाम का एहतराम भी वाजिब करार दिया है। इसीलिए आयतुल्ला सीस्तानी साहब का फतवा मौजूद है कि ये फकत हमारे भाई नहीं, बरादरान अहले सुन्नत, फकत हमारे भाई नहीं, हमारी नस्ब है, हमारी जान है, हम इनका माल हमारा माल है, इनकी ऐसे हिफाजत करो कि जैसे अपने माल की हिफाजत करते हो। मोहतरम अर्ज खिदमत है, क्योंकि अमीर कायनात सबके मौला हैं, जिस जिसने कहा मन कुन तो मौला फहदा अलीयुम मौला, उन सब का एहतराम वाजिब है। अब मैं नहीं कह रहा, ये अल्लाह के रसूल कह रहे हैं कि अली तुम्हारा खून मेरा खून है, तुम्हारा बदन मेरा बदन है, तुम्हारा जिस्म मेरा जिस्म है, तुम्हारा नफ्स मेरा नफ्स है, मेरा नफ्स तुम्हारा नफ्स है, फकत ये नहीं अल्लाह का नफ्स भी तुम्हारा नफ्स है। अल्लाह का नफ्स तुम्हारा नफ्स है। आप देखिए क्या बयान फरमा रहे हैं कि या अली मेरा नफ्स तुम्हारा नफ्स है, तुम्हारा खून मेरा खून है, जिसने तुमसे दोस्ती की उसने मुझसे दोस्ती की, जिसने तुमसे जंग लड़ी उसने मुझसे जंग लड़ी, और जिसने रसूल से जंग लड़ी उसका अंजाम यहां भी इंशाल्लाह आप देख रहे हैं और वहां भी देखेंगे। सलावत पढ़िए मोहम्मद और आले मोहम्मद। अल्लाह अकबर या रसूल अल्लाह या रसूल तंग है और बात मुकम्मल करनी है। सलावत पढ़िए मोहम्मद वाले मोहम्मद पर। आज का दिन 13 रजब, रोज जुम्मा, लिहाजा ये हक बनता है कि जुम्मे का खुतबा ऐसे ही हो। अजीजा ने मोहतरम, आपकी खिदमत में अर्ज कर रहा हूं के परवरदिगार ने अल्लाह के रसूल यानी अपने रसूल की नुसरत के लिए दुनिया में अली को भेजा, जिस तरह से अब हजरत मूसा की नुसरत के लिए हारून को करार दिया, तो अल्लाह के रसूल ने इरशाद फरमाया कि अली तुमको मुझसे वही निस्बत है जो हारून को मूसा और मूसा को हारून से थी, फकत ये कि मेरे बाद कोई नबी नहीं है। और हम भी यही कहते हैं कि पहले नबी हजरत आदम हैं, आखिरी नबी हजरत मोहम्मद मुस्तफा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हजरत खातम हैं। अब जो लोग प्रोपेगेंडा करते हैं कि ये आप खत्म नबूवत के कायल नहीं, तो मैं उनके लिए फकत एक जुमला कह रहा हूं, खुदा की कसम सर्वे कीजिए,
तहकीक कीजिए, अगर कोई मकतब मकतबे अहले बैत के अलावा मिल जाए तो मुझे आगे बता दीजिएगा कि खत्मे नबुवत पर फकत अहले बैत का यह मकतब है कि जिसने खत्मे नबुवत पर अली की इमामत की मोहर लगा दी, कि सिलसिला हिदायत जो नबुवत से शुरू हुआ था खत्मे मर्तबत पर तमाम हो गया, अब अली से इमामत शुरू हुई है, यह मेहदी तक रहेगी। बस अजीजान, मैंने आपकी खिदमत में अर्ज किया कि फजाइल ज्यादा हैं, सांसें महदूद हैं, दुरुस्त है ना? तो परवरदिगार हमें सही मानों में शियान अली, शियान हैदर कर्रार बनने की तौफीक इनायत फरमाए। बिस्मिल्लाह रहमान रहीम। والعصر ان الانسان لفي خسر الا الذين امنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر والسلام على محمد النبي الرحمة سيد المرسلين علي بن أبي طالب سيد الوصيين وفاطمة الزهراء سيدة النساء العالمين وحسن المجتبى حجة الله على خلق أجمعين والحسين الشهيد المظلوم وارث أمير المؤمنين وعلي بن الحسين زين العابدين ومحمد بن علي باقر علم الأولين والآخرين وجعفر بن محمد الصادق الصديق والمقتدي بآبائه الصالحين وموسى بن جعفر الكاظم من أولاد النبي كين علي بن موسى الرضا من عدران براءة المتقين ومحمد بن علي الجفا ولي المؤمنين وعلي بن محمد السراج المنير إمام الخاشعين والحسن عن علي والحسن عن علي عن سيد الأوصياء المنتجبين وخلف القائم المهدي المنتظر الحجة بعد أبائي على خلقي المودي عن نبيك وارث علم الماضين من الوصيين الذي ببقائه بقيت الدنيا وبيمنه رزق الورى وبمجوده قبض الأرض والسماء وبه يملأ الله أرضا قسطا وعدلا كما ملي الظلما وجورا وعجل لنا اللهم ظهوره إنه يرونه بعيدا ونراه قريبا برحمتك يا أرحم الراحمين. شكر ہے اس ذات پروردگار کا کہ اس نے ہمیں ایسے گھرانے میں پیدا کیا کہ جس گھرانے میں ذکر علی ہوتا ہے، کہ جہاں مائیں ہمیں ناد علی پڑھ کر شیر پلاتی ہیں، جہاں
हमारे वालिदैन हमें जिक्र अहले बैत और जिक्र अली में बैठने की तमीज और तहजीब सिखाते हैं। अज़ान मोहतरम, चंद एक बतौरे तबर्रुकन आपकी चीज़ें खिदमत में बयान करूं। आज के दिन की मुनासिबत से अपने नौजवानों को मुखातिब करके ये बात मैं अर्ज़ करूंगा। खुसूसन इस बात का ख्याल रखिए कि देखिए खुशी मनाएं, लेकिन खुशी इस तरह से मनाएं कि जिस तरह से अहले बैत अलैहिस्सलाम ने मनाने को कहा है। मासूम फरमाते हैं कि हमारे लिए बाइस जीनत बनो, बाइस नंगोआर। अगर कोई शख्स ये इस फिक्र में, इस सोच के साथ कि आज जश्न मौलूद काबा है और वो ये सोचते हुए इस फिक्र के साथ अपनी गाड़ी में अगर गाने सुने या किसी इस तरह की महफिल का एहतमाम करे, तो अजीजान ये वाकईन एक शिया का काम नहीं है। इस फिक्र के साथ दुरुस्त है तो नौजवानों को खुसूसन मुतवज्जे करूंगा कि अहले बैत का जो जश्न है उनकी आमद का, उनकी विलादत का, इस तरह से मनाएं कि जिस तरह से मनाने का हक है। इस तरह से मनाएं कि इमाम जमाना खुद उस जश्न में तशरीफ लाएं। ऐसा ना हो कि हम कोई ऐसी महफिल मुनक्किद करें और इमाम का जुहूर हो जाए तो हम फौरन वो महफिल लपेटना शुरू हो जाएं कि इमाम आ गए हैं, बल्कि ऐसी महफिल का एहतमाम करें कि अगर इमाम जुहूर फरमाए कि इंशाल्लाह के इमाम जुहूर फरमाए बेहक़ मोहम्मद व आले मोहम्मद। अजीजान कि आप खुद जाकर इमाम का इस्तकबाल करें और अपनी महफिलों में ला करें, अपनी महफिलों को मुजय्यन करें इमाम के वजूद, बाबरकत वजूद से। दूसरी चीज, हमारा शिया वो है, मासूम फरमाते हैं कि जो हमारे अकवाम पर अमल करे, हमारे फरामीन पर अमल करे। कसरत से तमाम इमाम मासूमीन अलैहिस्सलाम ने इस बात को तकरार किया है। चार चीजें आज तबर्रुकन, चार, फकत चार चीजें, उसके बाद बात तमाम, फकत तबर्रुकन आपकी खिदमत में अर्ज कर रहा हूं कि फिकही मसाइल पर अमल करने के लिए कैसे हम सहूलत को ईजाद करें, कैसे हम सहूलत उठाएं। अक्सर लोग परेशान होते हैं, जिंदगियां उनकी इसी तरह परेशानी में गुजर जाती हैं, ऐसा हो गया तो ऐसा हो जाएगा, ऐसा हो जाएगा तो ऐसा हो सकता है। तो मैं चार उसूल शरीयत के आपकी खिदमत में अर्ज कर रहा हूं फकत आज की तारीख, क्योंकि ये सब अमीर कायनात से हम तक पहुंचा है। तो चार चीजें आपकी खिदमत में अर्ज करूं कि अगर इन चार चीजों को आपने हिफ्ज कर लिया, समझ लिया, अपने जहनों में महफूज कर लिया, तो जिंदगी आपके लिए आसान से आसान तर हो जाएगी। फिक्र में चार उसूल बयान किए गए हैं। एक उसूल का नाम असालत तहारत है, एक असाला हिलियत है, एक असाला सेहत है और एक असाला बराअत है। चार चीजें बयान हुई हैं। पहली चीज असाला तहारत क्या चीज है, ये चार चीजें फकत बहुत मुख्तसर जुमलों में मैं इसको बयान करूंगा। असालत तहारत यानी तबीयी तौर पर हर चीज पाक है जब तक उसके नजिस होने का इल्म ना हो जाए। हर चीज पाक है, आप मोटरसाइकिल पर जा रहे हैं, कहीं से पानी आप पर आ गया, वो पाक है जब तक उसके नजिस होने का इल्म ना हो जाए। अक्सर लोग मोटरसाइकिल सवाल करते हैं, हम भैया हम आ रहे थे, कपड़ों पे छींटे पड़ गई तो क्या हुक्म है। दुरुस्त है, अगर यकीन हो जाए कि ये पानी जो नाले से निकल रहा है वो तो यकीन ही है, ये नजासत है। लेकिन अगर कोई ऐसी चीज के जिसके पास के बारे में आपको इल्म नहीं है, पर नाले से पानी गिर कर आपके ऊपर आ गया, अब नहीं पता कि पाक है या नजिस है, तो असाला तहारत यहां जारी होगा, यानी उसको आप पाक तसव्वुर करेंगे, वो आपके लिए पाक है। दुरुस्त है, तो कभी इस चीज के शक में नहीं पड़ेगा। चीज जब तक यकीन हासिल ना हो जाए हर चीज आपके लिए पाक है, यानी किस चीज का नजिस, किस चीज का यकीन, उसके नजिस होने का। दूसरा असाला हिलियत है,
तबई तौर पर हर चीज हलाल है, हर चीज हलाल है जब तक उसके हराम होने का इल्म ना हो जाए। अब लोग परेशान होते हैं बाजार जाते वक्त चीजें खरीदते वक्त, ये हतम ही हलाल होगा नहीं होगा, तो शरीयत ने उसूल दिया है हर चीज आपके लिए हलाल है जब तक यकीन हासिल ना हो जाए कि यह चीज हराम है। तीसरी चीज जो तीसरा उसूल असाले सेहत है, यानी जब कोई अपने अंजाम दिए हुए अमल में शक करे कि सही अंजाम दिया है या नहीं, अमल को अंजाम दे चुका है अब शक कर रहा है कि सही अंजाम दिया है या नहीं, तो कहते हैं आपका अमल सही है परेशान ना हो, यह तीसरा उसूल है। शक हो जाए, यकीन की बात नहीं कर रहा हूं, शक हो जाए नमाज के बाद कि नमाज सही पढ़ी है या नहीं, नमाज सही पढ़ी है। वुजू के बारे में शक हो रहा है कि वुजू सही किया था या नहीं किया था, वुजू सही किया था। लेकिन अगर इस चीज के बारे में शक हो जाए कि अभी मैं नमाज पढ़ के आ रहा हूं वुजू किया था या नहीं किया था, होने ना होने में अगर शक हो जाए तो आपको वुजू करना है। लेकिन अगर सही और गलत होने में शक हो जाए, चाहे वुजू है चाहे गुस्ल है चाहे नमाज या कोई भी चीज, उसके सही और गलत होने में शक हो, तो कहते हैं कि अपने शक की परवाह ना करें, वो चीज दुरुस्त है सही है। चौथा और आखिरी उसूल यानी बराअत, जब कोई शक करे कि इससे कोई इबादत छूट गई है माजी में या नहीं, जिंदगी तमाम हो रही है आप सोच रहे हैं पता नहीं मैंने नमाज फला तारीख को फला जमाने में पढ़ी थी या नहीं पढ़ी थी, दुरुस्त है तो फिर हुक्म होगा कि पढ़ी थी, दुरुस्त है। लेकिन हाल की बात नहीं हो रही कि अभी आप वुजू करके आए पता नहीं वुजू किया था नहीं किया हो, तो मैं आपकी खिदमत में अर्ज कर दिया। तो अजीजान ये एक तबर्रुकन चार चीजें मैंने आपकी खिदमत में उसूल बताए हैं, फिर के उसूल तहारत है, उसूल हलियत है, उसूल सेहत और उसूल बरात है। इसी उम्मीद के साथ के परवरदिगार हमें सही मानों में अहले बैत अलैहिस्सलाम का चाहने वाला और मानने वाला बनने की तौफीक इनायत फरमाए। आइए हम दुआ करते हैं परवरदिगार तुझे वास्ते मोहम्मद व आले मोहम्मद का हमारी इस कलील सी इबादत को अपनी बारगाह में कबूल फरमा। परवरदिगार आज रोज़े तवल्लुद अमीर कायनात है, परवरदिगार दुआओं की कबूलियत का दिन है, दुरूद व सलाम का दिन है। परवरदिगार आज हमें सही मानों में जश्न मनाने की और अमीर कायनात के बताए हुए आमा रास्ते पर चलने की तौफीक इनायत फरमाए। परवरदिगार यहाँ जितने भी हाजरीन हैं इन सब की तमाम तर शरी हाजात को आज के दिन की बरकत से अपनी बारगाह में कबूल फरमा। जो परेशान हाल है उनकी परेशानियों को दूर फरमा, जो बीमार हैं उनको शिफायाबी इनायत फरमा, जो बेरोजगार हैं बेहक मोहम्मद वाले मोहम्मद उनको रोजगार इनायत फरमा, बेहक अमीर कायनात जो साहिबान रोजगार हैं उनके रोजगार में बरकत इनायत फरमा, जो वालदैन अपने बच्चों के रिश्तों के मसाइल में मुब्तला हैं उनके मसाइल को हल फरमा। परवरदिगार तुझे वास्ता मोहम्मद वाले मोहम्मद का, जो बे औलाद हैं आज के रोज के तवल्लुद यानी अमीर कायनात की आमद का दिन है, परवरदिगार तेरी बारगाह में खुसूसी दुआ करते हैं जो बे औलाद हैं उन सबको औलाद कसीर सही और सालिम इनायत फरमा। परवरदिगार तुझे वास्ता मोहम्मद वाले मोहम्मद का, मरने से पहले तमाम आइमा अलैहिस्सलाम की ज़ियारत नसीब फरमा, मरने के बाद कब्र में इमाम अली अलैहिस्सलाम का दीदार नसीब फरमा। परवरदिगार तुझे वास्ता मोहम्मद वाले मोहम्मद का, अपने जमाने के इमाम का हमें दीदार नसीब फरमा। परवरदिगार अपनी आखिरी हुज्जत के ज़ुहूर में ताजील फरमा, हमें इमाम के अदना गुलामों में शुमार फरमा। इन्ना अल्लाह व मलाइकतहु यसल्लून अलन नबी या अय्युहल्लज़ीन आमनू सल्लू अलैहि व सल्लिमू तस्लीमा।